आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद अंडा निकलेगा या चॉकलेट अंडा? जिनको लगता है इसके अंदर अंडा निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर चॉकलेट अंडा है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं वहाँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अरे दोस्तों, ये तो अंडा था जिसका जवाब सही था। कमेंट कीजिए